हेलो व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट गुलाम चिश्ती और आप देख रहे हैं लबज ट्रेडर को। भाई आज का टॉपिक है ब्रीडिंग फार्मूले पे। दाने में क्या क्या मिक्स करके देते हैं बर्ड्स के लिए, जो बर्ड्स ब्रीडिंग नहीं करते उनके लिए। आपको ये मैंने दाना मिक्स किया है, ये भी चेक करवाता हूँ। और इसमें क्या क्या डालेंगे वो भी आपको दिखाते हैं कि क्या क्या डालते हैं इसमें और कैसे ब्रीडिंग फार्मूला तैयार होता है। ये तमाम बर्ड्स के लिए हैं, ऑस्ट्रेलियन से लेकर रिंग नेक वगैरह तमाम बर्ड्स के लिए हम यूज़ करते हैं। बेहतरीन फार्मूला है। आइए तो आपको दिखाते हैं। ये देखें, ये दाना दिया है मैंने। इसमें अब मौसम थोड़ा सा चेंज हो गया है, मैंने चेंजिंग की है थोड़ी सी। इसमें सनफ्लावर बीज हैं, ये जई है, बाजरा है, चीना है और इसमें वाइट कंगनी है, सफ़ेद कंगनी जिसे कहते हैं। लाल कंगनी है इसमें मैंने अभी नहीं डाली। ये जई इसलिए डाली है, मौसम चेंज हो रहा है, जई ठंडी होती है इसलिए ये ठीक है बर्ड्स के लिए। आइए तो आपको दिखाते हैं इसमें क्या क्या डालना है। इसके लिए पहले तो आपको अंडे लेने होंगे, दाने के हिसाब से कि कितना दाना बनाना है उसके हिसाब से इसमें अंडे डालेंगे। और ये फोलिक एसिड गोलियां हैं, ये डालनी है। और इसके साथ एवियन कैप्सूल है, ये देखें, ये कैप्सूल आता है एवियन, ये देखें, ये एवियन कैप्सूल है। इसके साथ फिश ऑयल कैप्सूल है, ये आते हैं, ये थोड़े से डालेंगे। ये जो फोलिक एसिड गोलियां हैं भाई, ये ब्रीडिंग के लिए बहुत मुफीद होती हैं। जो बर्ड्स जिनके अंडों में अनफर्टाइलिंग आती है, अनफर्टाइल अंडे देते हैं, ये उनके लिए बेहतरीन है। ये आपको तैयार करके दिखाते हैं कैसे तैयार करना है। ये देखें व्यूअर्स, ये एक गोली ले ली है मैंने, इसमें आपको मिक्स करके दिखाते हैं कैसे मिक्स करने हैं। पहले अंडे आप सारे इसमें डाल लें। ये वीडियो कुछ दोस्तों के लिए मैंने पहले भी डाली थी, लेकिन उसका रिजल्ट कुछ ठीक नहीं था। पहले जो वीडियो डाली थी कैमरे का, तो कुछ दोस्तों ने कहा कि यार ये दोबारा वीडियो ब्रीडिंग फार्मूले की बना के आप अपने चैनल पर भेजें, इसलिए दोबारा वीडियो बना रहे हैं। ये अंडे डाल लिए हैं, ये देखें। और जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जो भी नए व्यूवर्स हैं। और ये देखें, ये ऐसे कैप्सूल का लिक्विड निकाल लेना है, ये अंडे में डाल लेना है। ऐसे ही तमाम कैप्सूल का ऐसे ही लिक्विड अंडे के अंदर डाल लेना है। ये तमाम एवियन कैप्सूल हमने डाल दिए हैं। मैं इसमें अब मैंने अंडे कम किए हैं, वरना मैं 5 अंडे डालता हूँ 10 किलो दाने के अंदर। 4 एवियन कैप्सूल और 10 मछली वाले कैप्सूल डालता हूँ। लेकिन ये अब मौसम चेंज होने की वजह से मैंने थोड़ा सा मछली के कैप्सूल भी कम किए हैं और अंडे भी कम किए हैं। इसमें कितने अंडे डाले हैं? अब 3 अंडे डाले हैं मैंने इसमें। ये सारे के सारे कैप्सूल इस तरह लिक्विड इनका निकाल लेना है, इसमें डाल लें। ये देखें व्यूअर्स, ये मछली वाले फिश वाले ऑयल कैप्सूल भी मैंने डाल लिए हैं इसमें। अब 10 किलो दाने में तकरीबन एवियन की जो गोलियां डालेंगे हम, एवियन की गोलियां भी आपको मैं दिखाता हूँ। वो 20 गोलियां डालेंगे 10 किलो दाने में, यानी कि आप एक हिसाब से 1 किलो दाने में 2 गोलियां डाल सकते हैं, उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। ये देखो, ये एवियन की गोलियां, फोलिक एसिड की गोलियां हैं ये। मैं 20 गोलियां डालने लगा हूँ इसमें।
इन गोलियों को क्या करना है, इनको पीस लेना है किसी चीज़ से। ये पीस के फिर इसमें हल करनी है, आपको दिखाते हैं वो भी कैसे करनी है। ये देखें व्यूअर्स, फोलिक एसिड की गोलियां का मैंने ये पाउडर बना लिया है। जैसे पाउडर इसका बना लेना है, किसी चीज़ से पीस लें इसको। ये भी इसमें ऐड करेंगे ऐसे, और अब इनको अच्छी तरह हल कर लेना है तमाम चीज़ों को इनके अंदर। इसमें कटर बोन फिश भी डलती है, अगर कोई डालना चाहे। कटर बोन फिश भी लोग डालते हैं इसमें। हमारे पास ये नुस्खा मैं तकरीबन 2 साल से यूज़ कर रहा हूँ, मेरे लिए तो ये बहुत बेहतर रहा है। इसलिए मैंने सोचा कि अब भाइयों के साथ भी शेयर करूँ कि ब्रीडिंग के लिए मैं क्या इस्तेमाल कराता हूँ। क्योंकि एग फूड जो होता है, वो एग फूड में काफ़ी परिंदे नहीं खाते, काफ़ी ऑस्ट्रेलियन परिंदे नहीं खाते। लवबर्ड में भी काफ़ी परिंदे नखरे करते हैं। इस तरह एग हम अगर दाने में डाल के देंगे तो सबके पास जाएगा। एग से परिंदों को बहुत विटामिन मिलते हैं। ये देखें, ये अच्छी तरह हिला लेना है, इसको हल कर दें इसमें। जैसे ही ये सारी चीज़ें हल हो जाएं तो इसको हमने दाने में मिक्स करना है। वो कैसे करना है वो भी आपको दिखाऊंगा मैं। ये देखें व्यूअर्स, ये तैयार हो गया है, तमाम चीज़ें मिक्स हो गई हैं। ये मैंने दाना लिया है, ये मेरे पास तकरीबन 10 किलो दाना है, 10 किलो से कम ही है। इसमें मैंने 5 किलो बाजरा डलवाया है, जो मैंने दाना बनवाया है। 1 किलो बीज हैं, सनफ्लावर बीज होते हैं जो। 1 किलो जई है इसमें, 1 किलो वाइट कंगनी है और 1 किलो चीना है। ये चीज़ें मैंने इसमें डलवाई है। अब ये कॉकटेल के लिए भी है, लाबर्ड के लिए भी है और बजरी के लिए भी है। अब ये देखें, ये जो मैंने बनाया है अंडे में डाला है, चीज़ें डाली हैं, वो सारी इसमें मिक्स करेंगे। ये इसमें ऐसे दाने के अंदर मिक्स कर देंगे। ये दाने के अंदर मिक्स हो गई हैं और इसको हाथ के साथ ही मैं मिक्स करता हूँ। अब इसका करना ये है कि इसे हाथ के साथ अच्छी तरह मिक्स करना है दाने के अंदर। इसको इतनी देर मिक्स करना है कि जैसे कि ये दाना ये देखें गीला हो रहा है ना, ये ख़त्म हो जाएगा गीला होना, ये खुशक हो जाएगा दाना। अब अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा ना, ये खुशक हो जाएगा और तमाम जो चीज़ें हमने डाली हैं, अंडा और कैप्सूल वगैरह, उस दाने के अंदर चले जाएंगे। ये देखें व्यूअर, ये मैंने हल कर लिया है, मिक्स कर लिया है। ये देखें खुशक हो गया है दाना। ये तकरीबन 5 से 10 मिनट लगते हैं इसको मिक्स करने में। ये देखें तमाम दाना खुशक हो चुका है। अब इसका करना क्या है आगे, जो इसको किसी ऐसे बर्तन में या किसी डिब्बे में डालना है जिसके ऊपर ढक्कन हो। जैसे कि ये देखें, मैं इसमें डाल के बंद कर दूंगा इसे। इसमें हवा नहीं जानी चाहिए। कम से कम 2 दिन इसमें रखना है, इसको बंद करके रखना है 2 दिन। इसको 2 दिन के बाद इस्तेमाल करना है आपने। ये देखें, गो ये देखें व्यूअर, ये इसमें मैंने डाल दिया है दाना। ये इसमें अब बंद कर दूंगा मैं। ये दाना 48 घंटे बाद, 2 दिन के बाद इस्तेमाल कराऊंगा। तो ये जो भी मैंने इसमें अंडे में डाला है तमाम का तमाम वो दाने के अंदर अच्छा सा जज़ब हो जाएगा। फिर आप अपने परिंदों को दें, वो बड़े शौक से खाएंगे। ये ना हो कि आप धूप में रख दें, धूप में इसका असर ख़त्म हो जाता है, इसलिए धूप में नहीं रखना। इसे ऐसे ही डब्बे में बंद करके आप 2 दिन के बाद ये दाना यूज़ करवा सकते हैं और फिर आपको ब्रीडिंग का इंशाल्लाह बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
ओके व्यूवर्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ताकि आप लोगों के लिए ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहें। अस्सलाम वालेकुम, फ़ी अमानिल्लाह।